चलिए आज आपको बताते हैं दो ऐसे देशों के बारे में जहाँ का तापमान -60 डिग्री से भी नीचे चला जाता है। पहला सबसे ठंडी जगह उत्तरी बर्फ ग्रीनलैंड। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ग्रीनलैंड का इस्तेमाल ब्रिटिश रिसर्च स्टेशन के लिए भी किया जाता है। दुनिया की सबसे ठंडी जगहों में गिना जाने वाला नॉर्थ आइस में तापमान -66 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। ये घनी आबादी वाला जगह ग्रीनलैंड के बर्फीली द्रव्यमान के बीचों बीच स्थित है, जहाँ ज्यादातर तापमान बहुत ठंडा रहता है। और दूसरी सबसे ठंडी जगह यूकोन कनाडा में है। घनी आबादी वाला शहर कनाडा में मौजूद है। यहाँ का सुंदर नजारा और बर्फीले पहाड़ आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। गर्मियों में आप इस सुंदर शहर में ट्रेन से सफर कर सकते हैं और रॉकी माउंटेन पर ट्रेकिंग का लुत्फ उठा सकते हैं। सर्दियों में यहाँ का तापमान -62 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है, जिसमें एक इंसान का खून तक जम जाए। और वहीं आप गर्मियों में यूकोन के नेशनल पार्क और जीवों का भी शानदार दृश्य निहार सकते हैं।